Hello, good morning, students. So today we are going to see the chapter 8. The chapter name is Vital Village and the Thriving Towns. So basically, the word thriving means किसी चीज़ का संपूर्ण होना यानी कंप्लीट होना. So let's start the chapter here. The Prabhakar at the blacksmith shop. Prabhakar sat watching the smiths at the local shop. There was a small bench on which iron tools like axes and sickles were laid out. Ready for sale, a bright fire was burning and two men were heating and beating metal rods into a shape. It was very hot and noisy and yet it was fascinating to watch what was happening. तो चलिए अब हम देखते हैं आगे. The iron tools and the agriculture. We often take the use of iron for granted today. Things made of iron or you can say the steel are part of our daily lives. The use of iron began in the subcontinent around 3000 years ago. Some of the largest collection of the iron tools and weapons were found in the megalithic burials, about which you read in chapter 4. Around 2500 years ago, there is evidence for the growing use of an iron tool. These includes axes for clearing forest and the iron ploughshare. As we had seen, the ploughshare was useful in increasing our agriculture production. अब देखिए यहाँ पे जो है आयरन की इम्पोर्टेंस के बारे में बताया गया है कि किस तरह से हमारी जो लाइफ है आयरन के लिए डेली बेसिस पे जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ हो रही है. मतलब अगर हम देखें हमारे आसपास के जो औज़ार हैं या सामान है कहीं ना कहीं वो जो है इन सारी चीज़ से ही जो बेसिकली टूल्स हैं वो उनके ही मदे में मिलेंगे. यहाँ पे मेगालिथ बुरियल्स की बात की गई है तो वहाँ पे भी जो बेसिकली जो टूल्स पाए गए हैं वो आयरन्स के ही थे. सो ये मतलब ये बताता है कि अराउंड 2500 ईयर्स अगो की बात है कि मतलब उस समय से लेके अभी तक मतलब उस समय पे भी जो है आयरन टूल्स को काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता था और इन सारी चीज़ों के एविडेंस मिलने से प्रूफ होता है कि ये काफ़ी टाइम से यूज़ हो रहे हैं. सो अदर स्टेप्स टू इंक्रीज द प्रोडक्शन लाइक इरीगेशन. द किंग्स एंड किंगडम्स यू हैव बिन रीडिंग अबाउट कुड नॉट हैव एग्जिस्ट विदाउट द सपोर्ट ऑफ फ्लरिशिंग विलेजेस. While new tools and the system of transplantation increased production, irrigation was also used. Irrigation works that were built during this time included canals, wells, tanks and the artificial lakes. अब देखिए जो अदर स्टेप्स हैं इरीगेशन के लिए तो किस किस तरह से किए जाते थे, क्या क्या चीज़ें जो है बनाई जाती थी टूल्स के हेल्प से, तो ताकि जो बेसिकली है जो प्रोडक्शन है इरीगेशन का वो इंक्रीज़ किया जा सके. तो इन सारी चीज़ों के लिए कई सारी चीज़ जो है वो बिल्डअप की गई थी टाइम के साथ, जैसे कि कैनल्स हैं, वेल्स हैं, टैंक्स हैं, आर्टिफिशियल लेक्स हैं, तो ये सारी चीज़ें बनाई गई. इसके साथ साथ चलिए हम देखते हैं आगे. So it is here. If you look at the chart, you will find that some of the stages in the construction of irrigation works are mentioned. Fill in the rest by using the following phrases. Labor is provided by people. Farmers also benefit because crop production is more certain. Farmers have increased production to pay taxes. Kings provide money and plan irrigation works. अब देखिए यहाँ पे जो है कुछ चीज़ें बताई गई हैं और कुछ पॉइंट्स जो हैं यहाँ दिए गए हैं, तो आपको जो है फॉलोइंग फ्रेज को यहाँ पे पर्टिकुलर जगह पे सही तरह से लगाना है कि क्या चीज़ें आनी चाहिए क्या नहीं आनी चाहिए. चार पॉइंट्स दिए गए हैं किन के बाद क्या आना चाहिए, क्यों किस चीज़ को करना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आपको देख के आपको कंप्लीट करनी है. ये आपका होमवर्क होगा. Who lived in the villages? There were at least three different kinds of people living in the most villages in the southern and the northern parts of the subcontinent. In Tamil region, the large landowners were known as the Velalar. Ordinary ploughmen were known as the Ujjavar, and the landless laborers include slaves were known as the Kadiyasagar and the Adimai. तो ये देखिए जो विलेजेस होते थे वो किस तरह के होते थे, वहाँ पे किस तरह के लोग रहते थे और वहाँ के मेन लैंड ओनर्स को क्या कहा जाता था, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे बताई गई हैं. अब चलिए देखते हैं आगे. इन द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द कंट्री द विलेज हेड मैन वॉज नोन एज द ग्रामा भोजका. यूजअली मैन फ्रॉम द सेम फैमिली हेल्ड द पोजिशन फॉर जेनरेशन. इन अदर वर्ड्स द पोस्ट वॉज हेरिडेटरी. द ग्रामा भोजका वॉज ऑफन द लार्जेस्ट लैंड ओनर. जनरली ही हैड स्लेव्स
एंड हायर्ड वर्कर्स टू कल्टिवेट द लैंड बिसाइड्स एज ही वॉज पावरफुल द किंग ऑफन यूज्ड हिम टू कलेक्ट टैक्सेस फ्रॉम द विलेजेस ही ऑल्सो फंक्शन एज अ जज एंड समथिंग एज अ पॉलिसमैन. अब देखिए जो नॉर्दर्न पार्ट है कंट्री का वहाँ पर जो होते हैं वो हेडमैन होते हैं और उनको ग्रामा पोचका के नाम से जाना जाता था. जिस तरह से हम देखते हैं कि हमारी फैमिली में हमारे पापा जो होते हैं क्या होते हैं वो मेन पर्सन होते हैं हेड पर्सन होते हैं. जो भी हम चीज़ें डिसाइड करते हैं या कुछ हम करने का प्लान करते हैं तो हम क्या करते हैं उनसे जाकर डिस्कस करते हैं क्या ये सही है या नहीं. तो इसी तरह हर गांव में जो होते थे एक हेडमैन होते थे जिनको ग्राम भोजका के नाम से जाना जाता था. और ये ज़्यादातर क्या होते थे ये बहुत बड़े लैंड ओनर होते थे उस जगह के. और जो भी चीज़ें छोटी मोटी की जा रही है या करने का प्लान किया जा रहा है या अदर जो चीज़ें होती थी ये इनसे जाके डिस्कस की जाती थी कि करना है या नहीं करना है. तो बेसिकली वो उस जगह के उनका उस जगह के वो इस तरह से फंक्शन करते थे जैसे कि या तो वो जज हो या कभी कभी पुलिसमैन की तरह भी उनका भी होता था. तो इस तरह की चीज़ें होती थी मतलब हर चीज़ के लिए हम उनसे पूछेंगे वो हमें बताएंगे क्या सही है क्या नहीं. मतलब एक फैसला सुनाने के तौर पे ये चीज़ें देखी जाती थी एज अ हेड पर्सन विच इज़ गुड. एंड द अपार्ट फ्रॉम द ग्राम भोज का देर वर अदर इंडिपेंडेंट फार्मर्स नोन एज द गृहपतिस एंड मोस्ट होम वर स्मॉलर लैंड ओनर्स एंड देन देर वर मैन एंड वुमेन सच एज द दासा का कर्मकारा who did not own land and had to earn living working on the fields owned by the others. In the most villages there were also some crafts persons such as the blacksmith, potter, carpenter and weaver. अब देखिए ये ग्राम भोजका के अलावा भी जो है वहाँ पर कई सारे इंडिपेंडेंट फार्मर्स होते थे जिनको गृहपतिस बोलते थे और कई सारे जो होते जो स्मॉलर लैंड ओनर्स भी होते थे. इसके साथ साथ कई और लोग होते जो अलग अलग टाइप के काम भी करते थे जैसे कि वहाँ पे ब्लैकस्मिथ थे पॉटर थे कारपेंटर हैं वीवर हैं. तो इस तरह के कई लोग भी थे जो काम भी अलग अलग तरह के करते थे. अब चलिए हम देखते हैं आगे. फाइंडिंग आउट अबाउट सिटी स्टोरीज ट्रैवलर्स स्कल्पचर एंड द आर्कियोलॉजी. यू मे हैव हर्ड ऑफ द चटाकास. दीज वर द स्टोरीज दैट वर प्रोबेबली कंपोज बाय ऑर्डिनरी पीपल एंड देन रिटन डाउन एंड प्रिजर्व्ड बाय द बुद्धिस्ट मॉन्क्स. Here is a part of Jataka story which tells us how a poor man gradually became a rich. अब देखिए यहाँ पे जटाकास के बारे में बताया गया है और यहाँ पे एक किस तरह से एक ऑर्डनरी पीपल जो है एक बहुत बड़ा आदमी बन गया तो बहुत बड़ा मतलब रिच बन गया किस तरह से वहाँ पे इसकी स्टोरी जो है आपको देखने को मिलेगी. सो देखिए द क्लेवर पुअर मैन किस तरह से किया उन्होंने काम किया उसकी स्टोरी यहाँ पे छोटी सी बताई गई है जो कि येलो में हाईलाइटेड आप देख सकते हैं. आप इसे एक बार रीड कर लीजिएगा. अगर रीड करने के बाद कोई चीज़ ऐसी है जो आपको समझ में नहीं आ रही तो आप मुझसे क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हैं आप मुझसे पूछ सकते हैं. ये आपका होमवर्क होगा जो आपको रीड करना है. नाउ सी लेट्स सी वी कैन यूज़ अदर काइंड ऑफ एविडेंस टू फाइंड आउट अबाउट लाइफ इन सम ऑफ दीज अर्ली सिटीज. स्कल्पचर्स कार्व्ड सीन्स डिपिक्टिंग अ पीपल लिव्स इन द टाउन्स एंड विलेजेस एज वेल एज इन द फॉरेस्ट. मैनी ऑफ दिस स्कल्पचर्स वर यूज टू डेकोरेट रेलिंग्स पिलर्स एंड द गेट वे ऑफ बिल्डिंग्स दैट वर विजिटेड बाई द पीपल. अब देखिए अदर चीज़ें जो हैं एज आ एविडेंस भी हमको देखने की मिलती हैं कि कई सारे स्कल्पचर्स थे जो टाउन्स एरिया में या फिर फॉरेस्ट एरिया में जो है देखने को मिलते थे और ये सब कई तरह की चीज़ें बनाते थे रेलिंग्स को या पिलर्स को या गेटवेज को बिल्डिंग्स को जो है कई तरह से डेकोरेट करते थे. हम देखिए जहाँ पे यहाँ पे एक इमेज दिखाई गई है कुछ इस तरह की है जो स्कल्पचर है देखिए वो उन्होंने पिलर को किस तरह का डिज़ाइन दिया है. सो दीज आर द थिंग्स. Many of the cities that developed from about 2500 years ago, the capitals of the Mahajanapadas that you learn about in the chapter 5, as we had seen, some of the cities were surrounded by the massive fortification walls. अब देखिए जब यहाँ पे महाजनपदास की बात की जा रही है तो आपने देखा होगा कि जो भी इनके फोर्ट्स होते थे उनमें उनके वॉल्स या पिलर्स पे आपको बहुत तरह के डिज़ाइंस देखने को मिलेगी. तो एक जो भी ये मैसिव फोर्टिफिकेशन होता था वॉल्स का ये जो है इनके द्वारा ही किया जाता था. जो मेन लेबर्स होते थे या जो भी इस तरह का जो काम करते थे या जो भी स्कल्पचरर होते थे वो ही बेसिकली ये सारा काम करते थे. इन मैनी सिटीज़ आर्कियोलॉजिस्ट हैव फाउंड द रोज ऑफ पॉट्स और द सिरामिक रिंग्स अरेंज्ड वन ऑन द टॉप ऑफ द अदर. दीज आर नोन एज द रिंग वेल्स. और जैसे कि एक पॉट के ऊपर दूसरा पॉट इस तरह की जो चीज़ें देखने को मिलती थी सिरामिक रिंग्स को इसे ही सिरामिक रिंग्स कहा जाता था जो जिस तरह की रोज फॉर्म की जाती थी पॉट्स के हेल्प से. These seem to have been used to the toilets in some cases and as drain and garbage dumps. These ring wells are usually found in individual houses.
वी हैव हार्डली एनी रिमेन्स ऑफ पैलेसेस मार्केट्स और ऑफ होम्स ऑफ ऑर्डिनरी पीपल परहैप्स सम आर येट टू बी डिस्कवर्ड बाय आर्कियोलॉजिस्ट अदर मेड ऑफ वुड मड ब्रिक एंड द थैच may not have survived. Another way of finding out about early cities is from the accounts of sailors and the traveler who visited them. One of the most detailed accounts that has been found was by a known Greek sailor. He described all the ports he visited. Find a Bharuch on map 7 and then read about the description of the city. अब देखिए यहाँ पे जो बात की गई है, यहाँ पे देखा गया है कि कई लोग जो हैं अलग अलग जगह पे जब गए हैं वहाँ पे कई तरह की चीज़ें जो हैं उन्होंने फाइंड आउट की हैं कि कई तरह के जो वुड है, मड ब्रिक है या थाच है जो कि काफ़ी पुराने हैं फिर भी वो सर्वाइव करें तो किस तरह से कर रहे हैं, वो किन चीज़ों के बने हुए हैं. तो ये सारी चीज़ें जो है कहीं ना कहीं बहुत मायने रखती हैं और इन चीज़ों को देखा गया है. कई ऐसी पुरानी चीज़ें हैं जो काफ़ी हाई रेट पे सेल आउट भी की जाती है. नाउ वी सी हियर द कॉइन्स. यू मे हैव नोटिस्ड हाउ वेल्थी इज मेजर्ड इन टर्म्स ऑफ कॉइन्स इन द स्टोरी ऑन पेज 82. आर्कियोलॉजिस्ट हैव फाउंड सेवरल थाउजेंड्स ऑफ कॉइन्स बिलोंगिंग टू दिस पीरियड. द अर्लीस्ट कॉइन्स विच वर इन यूज फॉर अबाउट 500 ईयर्स वर पंच मार्क्ड कॉइन्स सच एज द वन सच एज द वन शो बिलो. अब देखिए ये जो है ये पंच्ड कॉइन के नाम से जान जाती थी, यानी ये पंच मार्क्ड कॉइन्स है. सपोज मान लीजिए कोई राजा है या हाँ या वो राजा है किसी पर्टिकुलर स्टेट का है तो वहाँ पे जिस तरह की कॉइन्स चल रही है उसके राज्य में जिस तरह की मुद्राएं यूज़ की जा रही थी तो वो एक स्पेशल होती थी उनके मार्क्स के साथ तो ये उसी तरह की चीज़ है जिसे हम पंच मार्क्ड कॉइन्स भी कहते हैं. Now here to see the other means of exchange. और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पुराने ज़माने में ये भी चीज़ें होती थी कि कई चीज़ों के बदले कई दूसरी चीज़ें ली जाती थी. जैसे मान लीजिए किसी को गेहूँ की ज़रूरत है तो वो चावल देने के बदले गेहूँ किसी से ख़रीद लेगा, तो इस तरह की चीज़ें भी की जाती थी. तो अदर मीन्स ऑफ एक्सचेंजेस क्या होते थे वो यहाँ पर बताया गया है, वो देखिए आप इसे पढ़ लीजिएगा. नाउ सी द सिटीज़ विथ मैनी फंक्शन. वेरी ऑफन अ सिंगल टाउन वॉज इम्पॉर्टेंट फॉर अ वेराइटी ऑफ रीजन. Let us look at the example of Mathura. अब देखिए यहाँ पे बताया गया है कि ज़्यादातर देखा गया है कि कोई एक सिंगल टाउन जो है वो काफ़ी वैरायटी ऑफ रीजंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता था. जैसे कि एग्जांपल के लिए मथुरा दिया गया है. तो मथुरा हैज़ बीन इंपॉर्टेंट सेटलमेंट फॉर द मोर दैन 2500 ईयर्स. जो मथुरा है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस है और ये काफ़ी करबन 2500 ईयर्स पहले से जो है देखा जा रहा है. इट वॉज इम्पॉर्टेंट बिकॉज इट वॉज लोकेटेड एट द क्रॉस रोड्स ऑफ द टू मेजर रूट्स ऑफ अ ट्रैवल एंड ट्रेड from the northwest to the east and from the north to south. There were a fortification around the city and several shrines. Farmers and herders from the adjoining areas provide food for people in the city. Mathura was also a center where some extremely fine sculpture was produced. और जो मथुरा है ये काफ़ी ये जो है नॉर्थ वेस्ट टू द ईस्ट वेस्ट का जो एरिया है इसने लिया हुआ है और यहाँ पे कई सारे रूट्स जो हैं वो ट्रैवल करने के लिए हैं. लाइक यू कैन गो देयर बाय ट्रेन, बाय रोडवे और समथिंग. एंड देयर वर अ फोर्टिफिकेशन अराउंड द सिटी. दैट मीन्स वहाँ पे जो आसपास का एरिया वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फोर्टिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा. इसके साथ साथ फार्मर्स जो या हर्डर्स जो है ये एडजॉइनिंग ही पार्ट है इंडिया मतलब वहाँ का आपको साथ साथ यहाँ पे देखने को मिलेगा जो कि फूड और अलग अलग तरह की चीज़ें बेचते हैं या तो रखते हैं. मथुरा वॉज ऑल्सो सेंटर वेयर सम एक्सट्रीमली फाइन स्कल्पचर वॉज प्रोड्यूस्ड. और मथुरा जो है कहीं ना कहीं एक ऐसा सेंटर है जहाँ पे कई तरह की मूर्तियाँ आपको वहाँ पे देखने को मिलेगी, कई नई तरह की बनावटें आपको देखने को मिलेगी. अराउंड 2000 ईयर्स अगो द मथुरा बिकेम द सेकेंड कैपिटल ऑफ द खुशानास अबाउट होम यू विल बी रीडिंग इन चैप्टर 9. मथुरा वॉज ऑल्सो इन अ रिलीजियस सेंटर. मथुरा जो है काफ़ी एक रिलीजियस सेंटर है. देर वर बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज, जैना श्रीन्स एंड इट वॉज एन इम्पॉर्टेंट सेंटर फॉर द वर्शिप ऑफ कृष्णा. सेवरल इंस्क्रिप्शन ऑन द सर्फिस सच एज स्टोन स्लैब्स एंड द स्टैचूज हैव बीन फाउंड इन मथुरा. देखिए यहाँ पे बेसिकली क्या चीज़ें हो रही है कि जो भी जिस तरह की चीज़ें वहाँ पे मिलती हैं वहाँ पे किस तरह की जैसे कि वहाँ पे आपको मथुरा में बुद्धिज़्म जो है वो कहीं ना कहीं देखने को, वहाँ की मॉन्स्ट्रीज जो है वहाँ आपको देखने को मिलेगी. तो कई सारी चीज़ों का जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटर है फॉर द पर्पज़ ऑफ वर्शिप
सो ये सारी चीज़ें जो वहाँ पर आपको देखेंगे मेरी, कई सारे आपको इंस्क्रिप्शंस जो है वो स्टोन की सरफेस पे देखने को मिलेंगे, कई तरह के स्टैचू जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। तो एक तरह से अगर बात की जाए इम्पॉर्टेंस की, तो रियल आप जब आप वहाँ ट्रैवल करेंगे या विज़िट करेंगे तो यू मे रियली फील दैट कि इस चीज़, ये जो जगह है वो सच में काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कई पर्पजेज से। सो लेट्स सी अहेड द, जनरली दीज आर द शॉर्ट इंस्क्रिप्शंस रिकॉर्डिंग गिफ्ट्स मेड बाय मैन एंड समटाइम्स वुमन टू द मॉन्स्टरीज एंड द श्रीन्स देर वर आर मेड बाय द किंग्स एंड क्वींस, ऑफिसर्स, मर्चेंट्स एंड द क्राफ्ट्स पर्सन हु लिव्ड इन द सिटी। फॉर द इंस्टेंस, इंस्क्रिप्शंस फ्रॉम मथुरा मैंशन, गोल्ड स्मिथ, ब्लैक स्मिथ, वीवर्स, बास्केट मेकर्स, गारलैंड मेकर्स, परफ्यूमर्स। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे ऑक्यूपेशन के बारे में बताई गई कि ये जो चीज़ें हैं या कई सारे लोग जो हैं इस तरह की चीज़ों को बेच रहे हैं या कर रहे हैं, तो इस तरह की चीज़ें जो आर्टिस्टिक चीज़ें हैं वो आपको देखने को मिलेंगी। नाउ वी हियर सी द क्राफ्ट्स एंड द क्राफ्ट्स पर्सन, वी ऑल्सो हैव द आर्कियोलॉजिकल एविडेंस फॉर क्राफ्ट्स, दिस इंक्लूड एक्सट्रीमली फाइन पॉटरी नोन एज द नॉर्थन ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, इट गेट्स द इट्स नेम फ्रॉम द फैक्ट दैट इट इज़ जनरली फाउंड इन द नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। अब देखिए यहाँ पे बात की गई है, वी ऑल्सो हैव द, ये कई सारे चीज़ों की ऐसी बात की गई कि जो कि आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है क्राफ्ट के पर्पस से कि ये सारी चीज़ें जो है कई तरह के सब कॉन्टिनेंट्स में या कॉन्टिनेंट्स में देखने को मिली है। काफ़ी एक्सट्रीमली फाइन पॉटरी की बात करें तो हम, नाउ रिमेंबर दैट द आर्कियोलॉजिकल एविडेंस फॉर मैनी क्राफ्ट्स मे नॉट हैव सर्वाइव्ड, वी नो फ्रॉम द टेक्स्ट दैट द मैन्युफैक्चर ऑफ क्लोथ वॉज इम्पॉर्टेंट, देर वर अ फेमस सेंटर सच एज द वाराणसी इन द नॉर्थ एंड द मदुरई इन द साउथ, बोथ मैन एंड वुमेन वर्क इन दिस सेंटर्स। अब देखिए जब आर्कियोलॉजिकल एविडेंस की बात की जाए एज अ क्राफ्ट, तो क्राफ्ट पर्सन जो है यहाँ पे आपको इन सेंटर्स पे जो है जैसे कि वाराणसी है, मदुरई है साउथ में, तो यहाँ पे जो है बोथ मैन और वुमेन की वर्क आपको देखने को मिलेंगी इनके द्वारा बनाई हुई चीज़ें। मैनी क्राफ्ट्स पर्सनस एंड द मर्चेंट्स नाउ फॉर्म्ड एसोसिएशंस नोन एज द श्रेणीज, दिस श्रेणीज ऑफ द क्राफ्ट पर्सनस प्रोवाइडेड अ ट्रेनिंग, प्रोक्योर ड्रॉ मटेरियल एंड द डिस्ट्रीब्यूटेड एंड द फिनिश्ड प्रोडक्ट। Then the shrines of the merchants organized the trade. Shrines also served as the banks where the rich man and woman deposited the money. This was invested and the part of the interest was returned or used to support the religious institutions such as monasteries. अब देखिए ये जो श्रेणीज है इसमें कई तरह के merchants जो हैं और ट्रेड ऑर्गेनाइज करते हैं, या जो भी श्रेणीज है वो कई एज अ बैंक भी जो है सर्व करते थे, तो कई सारे मैन और वुमेन जो है वहाँ पे पैसे डिपॉजिट करते हैं और इसी चीज़ को जो है री इन्वेस्ट किया जाता है, फिर उसको इंटरेस्ट के साथ जो है रिटर्न भी किया जाता है। तो ये एक तरह का सपोर्ट है रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में और मॉन्टेसरीज में, तो इस तरह की चीज़ें जो है यहाँ पर की जाती हैं। नाउ हियर वी सी द अ क्लोजर लुक ऑफ अरिकामेदु, फाइंड द अरिकामेदु ऑन मैप on map 7 and read the box on room on page 88 between 2200 and 1900 years ago, the Arikamedu was a coastal settlement where ships unloaded goods from the distant lands and the massive brick structure which may have been a warehouse was found at the site. Other finds include a pottery from the Mediterranean region such as the atmophora and the tall double handle jars that contained a liquid such as wine or oil, and stamped red glazed pottery known as the Artitine ware, which was named after the city in Italy. This was made by pressing a wet clay into a stamped mold, and there was yet another kind of pottery which was made locally through a Roman designs were used. Roman lamps, glassware and the games have also been found at the साइट। तो देखिए जब यहाँ पे अरिकामेदु की बात की जा रही है तो वहाँ पे किस किस तरह की चीज़ें, किस किस तरह के वेयर हाउसेस मिले हैं, किस तरह के गुड्स मिले हैं उन लैंड्स में, तो ये सारी चीज़ों के बारे में बताया गया है, आप इसे एक बार रीड कर लीजिएगा। और जितने भी हाईलाइटेड येलो में जो चीज़ें लिखी गई हैं इनको आपको रीड करना है, आपका होमवर्क है। और इन सारी चीज़ों में अगर आपको कुछ समझने में दिक्कत आ रही है, कोई चीज़ आपको नहीं समझ में आ रही है, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं।
Now here we see the small tanks have been found that were probably dyeing vats used to a dye cloth. There is a plenty of evidence for the making of beds from a semi precious stones and glass. अब देखिए कई तरह के जो टैंक्स हैं वहाँ पे आपको कई सारी चीज़ें इस तरह की देखने को मिलेगी जो कि काफ़ी डाई की गई क्लोथ होगी या प्लेंटी ऑफ एविडेंस है बाकी चीज़ों की जैसे कि बीड्स हैं या सेमी प्रेशियस स्टोन्स हैं तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे देखने को मिलती है. तो यहाँ पे देखिए एक जो इमेज दी गई है ये एक्वाडक्ट की दी गई है जो कि आई थिंक रोम में है. आप इन सारी चीज़ों को पढ़ लीजिएगा. दिस इज़ वेरी यूज़फुल फॉर योर एक्स्ट्रा नॉलेजेस एंड आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आ गया है. बेसिकली देखिए ये चैप्टर जो है ये इस बारे में है कि किस तरह से जो टाउन एरिया था या जो विलेज एरिया था वो किस तरह से पूरी तरह परिपूर्ण था चीज़ों से. मतलब एग्रीकल्चर की बात की जाए या फिर जैसे कि मैं बात करी थी यहाँ पे आर्कियोलॉजिस्ट की. तो मतलब आपने कभी सोचा है कि अभी के ज़माने में कोई चीज़ बन रही है तो आप उनमें इतनी ज़्यादा जो स्कल्पचरी है ये आपको देखने को नहीं मिलेगी पर बहुत रेयर मिलेगी. पर जो भी पुरानी जैसे कि आप अगर साउथ में जाते हैं कई तरह के टेम्पल घूमते हैं आप तो आप वहाँ पर देखेंगे कि टेम्पल्स में जो वॉल्स बनी होती है उनमें भी कई तरह के स्कल्पचर्स कई तरह के डिज़ाइंस मिलते हैं विच इज़ वेरी हाईली पॉश्ड एंड फाइन. तो ये सारी चीज़ें जो है उस समय से होती चली आ रही हैं और ये सारी चीज़ें एविडेंस दे रही हैं पुराने वक्त का कि उस समय भी ये सारी चीज़ें थी और हुआ करती थी. आई होप ये चैप्टर आपको समझ में आ गया है एंड इफ़ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी एंड डाउट यू कैन आस्क मी एनी टाइम. एंड जब भी इस चैप्टर का वीडियो मैं अपलोड करूँगी इसके साथ साथ आपको उसके क्वेश्चन आंसर भी भेज दूँगी तो आप उसको अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा और ट्राई करिए कि आपके सिलेबस और वीडियोस के साथ साथ जो है आपकी कॉपियाँ भी टाइम टू टाइम कंप्लीट होती जाएँ क्योंकि हमें सिलेबस भी कंप्लीट करना है और इससे इसके साथ साथ आपके पेपर के रिगार्डिंग भी ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है. सो आई होप एवरीथिंग इज़ गुड एंड यू हैव गॉट द पॉइंट्स. थैंक यू फॉर द डे.